एम्बुलेंस के सायरन लाइट का रंग लाल और नीला क्यों होता है? दोस्तों, एम्बुलेंस की लाइट के सिग्नल, सायरन की आवाज पर आपका कैसा रिएक्शन होता है? चाहे कार हो या बाइक, सड़क से नीचे उतारना पड़े तो आप उतारिए, लेकिन एम्बुलेंस के निकलने का रास्ता देने की कोशिश करें। कृपया आप जब भी एम्बुलेंस के आपात सायरन की आवाज सुने तो एक संवेदनशील अच्छे नागरिक की भांति रिएक्ट करें। इससे किसी की जान बचाने का रास्ता खुल सकता है। आमतौर पर आप एम्बुलेंस की जो आवाज सुनते हैं वह इलेक्ट्रॉनिक सायरन है। एम्बुलेंस में सायरन के अलावा फ्लैशिंग लाइट, स्पीकर, रेडियो, फोन और अन्य उपकरण होते हैं ताकि सड़क पर उसके लिए लोग रास्ता छोड़ दें। शुरू के सायरन हवा के दबाव से चलते थे। एक दौर में सिर्फ घंटियां बजाकर भी काम किया जाता था। आज सबसे प्रसिद्ध हुलेन इलेक्ट्रॉनिक सायरन है। एम्बुलेंस को अलग दिखाई पड़ने के लिए चमकदार रंगों से सजाया जाता है। जरूरी नहीं कि वह रंग नीला और लाल हो। पीले, हरे, नारंगी और दूसरे रंगों में भी एम्बुलेंस दुनिया भर में पाई जाती हैं। उद्देश्य होता है कि उन्हें लोग जल्द पहचानें और रास्ता छोड़ दें। एम्बुलेंस केवल मोटर गाड़ियों में ही नहीं होती। एम्बुलेंस हवाई जहाजों, हेलीकॉप्टरों से लेकर नावों, घोड़ा गाड़ियों, मोटरसाइकिलों और साइकिलों पर भी होती हैं। एम्बुलेंस में सामने की ओर आपने अक्सर अंग्रेजी के उल्टे अक्षरों में एम्बुलेंस लिखा देखा होगा। इसका उद्देश्य है कि आगे चल रही गाड़ियों के ड्राइवरों को पीछे आती गाड़ी के अक्षर साफ दिखाई पड़ सकें। चूंकि वह दर्पण में उल्टे अक्षर पढ़ पाता है, इसलिए उल्टे अक्षर लिखे जाते हैं।